तेजी से सांस लेना और सांस लेने में दिक्कत का सामना करना दोनों अलग अलग कैफियत हैं। इस तरह से मुंह खोलकर तेज रफ्तार से सांस लेने के अमल को पैंटिंग करना कहते हैं और सांस लेने में दुश्वारी को डिफिकल्ट ब्रीदिंग, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस का नाम दिया जाता है। इसके अलावा इस कैफियत को मजीद नाम भी दिए जाते हैं। बहरहाल पैंटिंग गर्मी की शिद्दत के बायस होगी और सांस लेने में दिक्कत की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं, जैसा कि वायरस, बैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, फंगस, धूल, अमोनिया, कमजोर हवा का बहाव, खराब देखभाल वगैरह। हमें दोनों कंडीशंस में फर्क करना आना चाहिए। जानदार पेंटिंग करें तो रिहायशगाह में दर्जा हरारत को कम करें और अगर सांस के आर्जे में मुब्तला हूं तो मौसर दवा सांस में रवानी पैदा करने, बलगम बाहर निकालने के लिए कारामत टॉनिक और तिब्बी अमदाद के तौर पे बुखार से निजात दिलवाने वाला सिरप इस्तेमाल करवाएं। घरेलू पैमाने पे रखे चंद जानदारों के लिए लहसुन या दारचीनी में से किसी एक को मुंतखब करें, क्योंकि पेंटिंग की वजह से जानदार लागर होंगे, नशोनुमा रुकेगी, पैदावार कम होगी, खाना पीना मुतासर होगा, ज़ाहरी जिस्मानी हालत, हरकत व सकनात नॉर्मल नहीं रहेंगी, जानदार तनाव में मुब्तला होंगे, लेकिन सांस लेने में दुश्वारी, मुश्किल से सांस लेने के अमल की वजह से पोल्ट्री बर्ड्स न सिर्फ अंदरूनी बल्कि बैरूनी तौर पे भी मुतासर दिखाई देंगे। मुंह नाक से बहता पानी, गदले नथने, गैर मामूली आवाज़ें, आंखों के इर्द गिर्द सुर्खी और मिलती जुलती दीगर अलामात वाज़ेह तौर पे नजर आएंगी। वजह कोई भी हो, ये कैफियत मुख्तसर मुद्दत में दीगर साथियों में भी दिखाई देगी, क्योंकि मर्ज मुतासरा जानदार के सांस के जरिए मुंह से बाहर निकलने वाली हवा, परों, बीटों, रतूबत खाने पीने के दौरान फलाक में फैलता चला जाएगा। रिहायशगाह में अजनबी हजरात का दाखिला रोकें, शिकारियों से तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएं, बायोसिक्योरिटी मजबूत करें, जरासीम कुशी, सफाई सुथराई, ताज़ा पानी, हवा के बहाव में बेहतरी और साजगार माहौल की फराहमी से मुतासरा जानदारों को बेहतरी की जानब लाया जा सकता है।